So now you find the representation of white noise. White noise is a random process. Random process is collection of waveforms, or it is defined as a flat, a constant power expected intensity over entire frequency range. White noise ka, this is a PST, power expected intensity, SN of F. Don't confuse, it is not Fourier transform. It is Fourier transform of autocorrelation. Entire, ye hai PST, constant hai na by 2. Iski bandwidth infinite hai. Is noise ki bandwidth infinite hai. This type of noise cannot be expressed in term of quadrature component. Jaise ki white noise, band pass signal hum jo modeling jo mapping karte hain usme band pass signal le le hum. As a sample function of a random process. Okay. So iski bandwidth hai infinite. So adi ek signal hai uska PSD constant hai aur bandwidth infinite hai to uska power infinite hoga us signal ka, matlab us random process ka. As a result of this wide band characteristic, band iski बहुत इनफाइनाइट बैंडविड्थ है, ये वाइड बैंड कैरेक्टरिस्टिक है सिग्नल की. ओके, सो इस टाइप के सिग्नल को हम क्वाड्रेचर कंपोनेंट्स में नहीं ब्रेक कर सकते. ओके, तो दिस टाइप ऑफ वाइड नॉइज कैन नॉट बी रिप्रेजेंटेड इन टर्म्स ऑफ इक्विवेलेंट लो पास. क्वाड्रेचर कंपोनेंट में रिप्रेजेंट ना कर पाने का मतलब है कि इक्विवेलेंट लो पास नहीं हम लिख सकते इस सिग्नल का. Random process is a collection of signals. Okay, so आप recall करें कि double side suppress करें amplitude modulated system in presence of noise. क्या होता है, एक बार हम recall करते हैं. Transmission में क्या होता है, ये message है carrier से multiply होके एक modulated signal x of t होता है, उसमें noise add होगा channel में, and this pass through a band pass filter before the demodulation. ओके, बैंड पास फिल्टर ओमेगा सी प्लस माइनस 2 पाई डब्लू. अब ये जो वाई ऑफ टी जो बैंड पास फिल्टर से पास होके जाता है, ये डीमॉड्यूलेटर को जाता है. उसके बाद ये डीमॉड्यूलेशन कोहेरेंट डीमॉड्यूलेशन के लिए कैरियर से मल्टीप्लाई करते हैं और बेस बैंड लो पास फिल्टर से पास करके वाई नॉट टी ऑब्टेन कर लेते हैं. तो क्या होगा कि जो यहाँ पे नॉइज वाइड बैंड कैरेक्टरिस्टिक की थी, वो बैंड पास फिल्टर से पास होने के कारण वो बैंड पास नॉइज बन जाएगी. तो बैंड पास नॉइज मींस इट्स सैंपल फंक्शन और बैंड पास सिग्नल्स. ओके, अ फाइनाइट बैंडविड्थ दे कैन रिप्रेजेंटेड इन टर्म्स ऑफ क्वाड्रेचर कंपोनेंट्स. ओके, सो मॉड्यूलेटेड सिग्नल एक्स ऑफ टी इज ए बैंड पास सिग्नल सेंटर एट ओमेगा सी विद बैंडविड्थ 2b. Channel noise assumed to be additive, N of T. Channel and filter are assumed to be ideal. So, actually का जो white noise हम consider करते हैं problem में, in problem concerned with the demodulation of narrow band signal in noise, X of T is a narrow band signal. It is mathematically convenient to model additive noise process as a white and to resolve the noise in terms of quadrature. Okay, this can be accomplished by postulating that signal and noise at the receiver terminal have passed through ideal band pass filter having a pass band that include the spectrum of signal, but it is much wider. Okay, such a filter introduce negligible. जिसे मान लीजिए band pass filter कुछ आपका attenuation introduce करता है. So if any distortion on signal but does eliminate the noise frequency component outside the pass band. क्योंकि pass band
कि आउटसाइड जो भी फ्रीक्वेंसी नॉइज के फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट होंगे उनको इलिमिनेट कर देगा, रिमूव कर देगा। एंड नॉइज रिजल्टिंग फ्रॉम पासिंग द वाइट नॉइज प्रोसेस थ्रू स्पेक्ट्रली फ्लैट बैंड पास फिल्टर दैट इज टर्म एज ए बैंड पास वाइट नॉइज एंड हैज ए पावर स्पेक्ट्रल डेंसिटी डिपिक्टेड इन फिगर्स। ओके, हम बता रहे हैं, मान लीजिए ये एक आपका बैंड पास फिल्टर है, उसका मैग्नीट्यूड स्पेक्ट्रा फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स ऑफ ये बैंड पास फिल्टर। ओके, ये है पीएसडी ऑफ नॉइज एन ऑफ टी। ओके, अब इसको बैंड पास फिल्टर से मल्टीप्लाई, जैसे कि आपका ये बैंड पास फिल्टर है, इसके थ्रू नॉइज पास होगी। ओके, ओके, तो ये एस एन एफ एफ। ओके, ये जो बैंड पास एन एफ टी, दिस इज बैंड पास वाइट नॉइज। ओके, तो बी मान लीजिए सेम डैश मान लिया एन डैश। ओके, दिस इज स्पेक्ट्रम ऑफ एन डैश अफेयर। ओके, तो क्या होगा कि इसकी पावर स्पेक्ट्रल डेंसिटी दिस इज दिस, इसके आउटपुट पर बैंड पास फिल्टर की पावर स्पेक्ट्रल डेंसिटी क्या होती है, दिस इज एन डैश ऑफ एफ पावर स्पेक्ट्रल डेंसिटी, इसके स्क्वायर एच एफ एफ के एब्सोल्यूट स्क्वायर से मल्टीप्लाई हो जाती है। ओके, इसका स्क्वायर करोगे तो ये भी ऐसे ही रहेगा शेप, इसका क्या करेगा ये पोर्शन आपका काट देगा, यहाँ से इस साइड का यहाँ पोर्शन काट देगा अराउंड द एफ सी, और ये सारे पार्ट जीरो हो जाएंगे, आउटसाइड सप्रेस हो जाएंगे। ये इस टाइप का एक आपको पी एच डी ऑफ नॉइज एन ऑफ टी। इक्विवेलेंट लो पास नॉइज हैज ए पी एच डी। ओके, यहाँ पे रिलेशन है, इसके थ्रू निकालोगे तो आपका ये इक्विवेलेंट नॉइज बैंड पास फिल्टर की पी एच डी मिल जाएगी आपकी इस तरह, इक्विवेलेंट लो पास। This is P by 2, this is B by 2. Okay. W है, ये थोड़ा गड़बड़ है, ये ऐसे आप इस रिलेशन का यूज करके आप पी एस टी ऑब्टेन करते हैं। ओके, सो एन नॉट इन टू ये बैंडविड्थ बी है बैंड पास फिल्टर की, सो इट विल बी टू बी। ओके, तो थोड़ा इन सब में थोड़ा करेक्शन होगा। अब इसी का इनवर्स फोरियर ट्रांसफॉर्म लेके आप ऑटो करेक्शन निकाल लोगे और ये आपका मिलेगा, यदि b बाई टू होगा तो शायद ये, ओके, यदि इसको कर लोगे b बाई टू, इसको कर लोगे b बाई टू, इसको भी कर लोगे, दिस इज नॉट, यहाँ बी सी की जगह b होना चाहिए, बी सी b बाई टू, बी बाई टू, दिस इज b बाई टू, b बाई टू, ठीक है, b बाई टू। ओके, मान लीजिए इसको एक बार शिफ्ट किया, ओके, आप इसको शिफ्ट करोगे, आप इसको ओपन करना चाहते, यदि ये है इसको लेफ्ट साइड शिफ्ट करो, फिर राइट साइड बाय एफ सी,
तो आपको ये मिल जाएगा आपका ये स्पेक्ट्रा, ओके। और हाफ से स्केलिंग हो रहा है तो एन नॉट एन बाई ये हो जाएगा, सो इट विल बी बी बाई टू, ओके दिस इज करेक्ट। उसके बाद इसका इनवर्स फोरियर ट्रांसफॉर्म, फोरियर ट्रांसफॉर्म लोगे तो आपको ये मिलेगा, ये सिंक फंक्शन डिफाइन है। लिमिटिंग फॉर्म ऑफ दिस लो पास इक्विवेलेंट ऑफ दिस नॉइज एज बी अप्रोचिंग इन्फिनिटी, सो एन नॉट इन डेल टाउ, ओके। जैसे बी एन नॉट बी इंटू सिंक को पाई साइन पाई टाउ डिवाइडेड बाई पाई बी टाउ, सो बी इज कैंसिल, ओके। सो बैंडविड्थ बी इज अप्रोचिंग, आप इसको एक्सपेंड करोगे तो आप देखो कि इसका ये एन नॉट इंटू डेल्टा मिलेगा आपको, इसको सॉल्व करोगे तो। पीएसडी फॉर व्हाइट नॉइज एंड बैंड पास व्हाइट नॉइज इज सिमेट्रिक अबाउट एफ इज इक्वल टू जीरो ओरिजिन के, इस कारण ऑटो कोरिलेशन क्रॉस कोरिलेशन बिटवीन इन फेज एंड क्वाड्रेचर कंपोनेंट शुड बी जीरो फॉर ऑल टाउ, देयरफॉर ऑटो कोरिलेशन ऑफ नॉइज एन एल ऑफ टाउ इज इक्वल टू द ऑटो कोरिलेशन ऑफ एक्स आर एक्स ऑफ टाउ विल बी इक्वल टू आर आर वा आर सब्सक्रिप्ट वाई ऑफ टाउ। इसका मतलब है कि जो ऑटो कोरिलेशन नॉइज लो पास इक्विवेलेंट का ऑटो कोरिलेशन होगा वो और क्वाड्रेचर कंपोनेंट का ऑटो कोरिलेशन होगा एक्स एंड वाई और क्वाड्रेचर कंपोनेंट ऑल आर इक्वल, ओके। सो दैट इज अ क्वाड्रेचर कंपोनेंट एक्स और टी अनकोरिलेटेड फॉर ऑल टाइम शिफ्ट टाउ एन ऑटो कोरिलेशन फंक्शन ऑफ एन एल ऑफ टी एंड वाई एक्स ऑफ टी एंड वाई ऑफ टी आर इक्वल, सो दिस इज अबाउट द वाइट रिप्रेजेंटेशन ऑफ वाइट नॉइज। क्योंकि हम जनरली एक बैंड पास फिल्टर से पास करते हैं उसके कारण वो बैंड पास नॉइज बन जाता है, ओके। ओके, थैंक यू फॉर वाचिंग दिस लेक्चर। इस वाइट नॉइज के लिए इस बुक के में वाइट नॉइज आप पढ़ सकते हैं, और उसके पहले वाले दो सेक्शन के लिए ये वाला बुक्स इस बुक में आपको मिल जाएगा उसका डिस्क्रिप्शन। थैंक यू फॉर वाचिंग दिस।